जय शिवालाल तम देख रहे छो 70 गोर बंजारा मतमार जादव सीनू नायक आजेर ताजा खबर हर एक मार भाई बिया उंदेन गोर समाजेर कोर समाजेर प्रति एक मन क्या उंदेन देवी नवरात्रि उत्सव शुभेच्छा शुभाकांक्षलू कालेन दुर्गाष्टमी येती दुर्गाष्टमी शुभेच्छा आज जकोणीन सद्दुला बतुकम्माचं आज बतुकम्मार मोठं पंडग जे सारू हर एक मन क्या उंदेन बी बतुकम्मा शुभाकांक्षलू सद्दुला बतुकम्मा शुभेच्छा तो आज ये बतुकम्मा रमे सारू घणे मन क्या कोरी कार्यवाळ काय करस करन कतो से उंदर घरे मुणांग ये फुलेती फुल गुद गुद ताणीन आचो एक येर नहीं तैयार करताणीन बतुकम्मा पाणी ले जाताणीन वेरायावचं तो ये बतुकम्मा वेरायर होना जकोण वो घरे मुणांग नडी घालताणीन रमेरो नहीं तोणीन तळायर कनेसी जाताणीन नाचेरो ई उसे आचू करच घणो कतो घणो मोठं पंडग इदे ई बतुकम्मा तो ये बतुकम्मार शुभाकांक्षल तಗೊಂಡ तेलंगाना सीएम केटीआर પછી और बेटी कविता अजी दुसरे मन क्या स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ये से ऑलरेडी शुभेच्छा केचा मुदेरवडी तिबी आणि हमार शेवंटी भी गोरबंजारा सामती भी शुभेच्छा इदे बतुकम्मार तो आज कते भी अवेलेबल रहतो मैं भी ये बतुकम्मार वीडियो दिखाळू छु तो वो कू रम्मच काय न जकोण कू नाचच का जकोण आणि पाणी मा कू वेरा जकोण भी ये वीडियो में दिखाळू छु सायकरन कतो तंबी यूट्यूब में देखे सारू तो आपण तेलंगाना रमायचा पछ तू से गोरमाटिरस फेस्टिवल से गोरमाटिरस पंडगाल दिखाळो ची कोरी कार्यर भी तेलंगाना में छीजे सारू दिखाळा सारू करन के ताण घणे मन के खजना रिसेंटली में बतुकम्मार वीडियो घालो तो यूट्यूब में तो अभी भी ये सदुला बतुकम्मार भी वीडियो तमने दिखाळो छु तम भी देखते रहो 7 टीवी गोर बंजारा में तो काय करा ई बतुकम्मा का तो ओनली तेलंगाना का तो तेलंगाना कोनी उड़ी लंडन रेद अमेरिका रेद उड़ी उड़ी ऑलरेडी इधे ही बतुकम्मा रमरेच अब आरे जो को विसन 3 तारीख दाड़ दुबई में भी इधे ही बतुकम्मा रमच खचा तो ये बतुकम्मा न अब कविता जान रमच का काय का हुन्ना देखते रहनो एमएलसी कविता तो इधे ही दुर्गा मातार नवरात्रि बतुकम्मार पछ सवार जो विजयदशमी सेती मोटो दसरा तो ये दसरा दाड़ घणे मन क्या काय करस खरं तो नवे कपड़ा पेरले थंड खेतारी में जाताण पीटा देखच तो वो पाला पीटा करन के ताणी कच तो ये पीटा देखें जावच घरेर घर बार नवी व्हीकल से कुछ रहतो वो व्हीकल कार रेद नहीं तो बाइक रेद नहीं तो पेना तो हम नानके ऐसे जना साइकिल पर जाते थे हमारे बाबा लार तो ये पीटा देखें जावच उंदर व्हीकल सिर में तो वो पीटा कतरा मन के अंतिकावच कतरा मन के अंतिकाय नहीं जो उन्न मालम छनी से खाए कर करन को तो से गूगल मारता पाला पीटा करन के तान डाउनलोड कर लेन से फोन मायचा देख ले रेज के रात तो सवार इधे विजयदशमीचं नवे कपड़ा पेरले पीटा देखें जावच अजी सांझ काय को कोई उधर व्हीकल सेकन बकरा मकरा काटे रो उसे पड़ी आपने गोरमाटे वाले घटबटो जनाती कंटिन्यू बकरा काटते छ अब कल रिसेंटली हम दीतवार दाड़ हम भी दसराव की दे अब मंगलवार जो कोण हमार साढ़े 9 यही भी दसराव की देते अजी आज अजय दसराव छ तो ये वीक पूरा संडे थी पूरा बोटी खाए में डगर जारी छ तो ये बोटी खाए जा वाले मन क्या जरा लिमिट थी खाओ खाली पीली जाने थी ज़्यादा खाल करन को तो ये भी गड़बड़े जा तो ये बोटी खाए रोना आज ड्रिंकिंग अलवाट से जो को मन क्या ड्रिंकिंग भी मतलब करते ही उससे जरा काय कर तो काय भी करो पण ना जरा लड़ाई छोड़ो नहीं मारा जो न तो ना कोळे तारण करा जना जो कोण परबाती पण हड़का दिनों को नहीं करके जाने ऐसे नानकी लड़ाई तो मत मार लो हमने तो कोई मार ले नहीं पेना मार लेते थे अवड़ा को हड़का सर पण ना ये हड़का कतराक मन क्या कर दिए ये हड़का भी काय को एक बकरार में दी बकरा कड़क करच पामण दादा हड़का कतराक मन क्या कर दिए नहीं तो मन कळजर डली दिनो मन आंतरे दिनो नूना करके तन खाली पीली लड़ाई मत मार लो से जरा जागृता गारो तो ये दसरा सीजन पर इधर ये से चालू करच ये साथों साथ वजी अब पानी पड़वाड़ा चक्र के पण अपने साम कोनी दुसरे एरिया में करो आंध्रा साम ओडी कर्नाटक साम तो आंध्रा साम पड़ो जे पानी थी श्रीराम सागर फुल भरागो जुराला नागार्जुना सागर प्रकाशम बैरेज ये वो से दादापू भरा गे अजी इतने नागज भरा गे वर्षाड़ में कतो मरगेर सांदे पानी पड़ो जेती अजी फन भरा गे पानी अजी छोड़ रहे के बाद श्रीराम सागर प्रोजेक्ट भी यद भी 3 एक गेट का छोड़ में लेते वजी वो तो खेतारी में बोरिंग ये वो से डुबकी करन के ताड़ना
तो बगले में खेत रच के किरानो तो ये किरान में बोर डुबकी वो से खेते में रज को सामान आवतेर सामान से वेरांडा करके तड़ना कहीं से अब गेट पूरा बंद करना खेच तो प्रेजेंट तो ये तेलंगाना में जरा ज़्यादा तो पानी पड़ो कौन थी एक दीद आड़े थी कहीं को दशक दशक पड़ो कति कति एरिया में हैदराबाद में पड़ो जो पानी थी से वेरान तो डगर के मणिपुर कच तो ये एरिया में मात्र उग्रवादी दाड़ी थी 5 मन के आजकोंडना ये पौरुल मरगे करवात तो ये उग्रवादुलु काय करायचं काय नको ही हनुको जना जकोंडिना उडी चैना वाले अजी युद्धम करा करेंगे ताणी केरेचं तो चैना आणि इंडिया देर युद्धम चालवाचं ये कोरोना टाइम पर ये कोरोना ले लेन आई जो कोणी इधे चैना पण ना काय करा ये चैना वाले अतरा अतरा गडबड करू करायचं तब युद्ध में लगा डिग्रायचं ये जमी हमार वो जमी हमार नूना करके ताण खाली पीली लपड़ा तो कोरोना अतरा ले ले नहीं उधर स्टार्ट हो कारण की ताण ऑलरेडी दूसरे दूसरे देश वाले के तो काय करा चैना वाला कुछ के प्रयोगाल करू करायचं तब कोरोना केसेस से भी अजी डगर गीच करके ताणी ना मत केलो थर्ड वेव आवाज करके ताणी केरेचं ये थर्ड वेव में अजी कतरा मन क्या मरज को खतरा मन क्या काय काय होच को मालम छे नहीं करवात जे सारो ये थर्ड वेव येती जरा जागृत करणो तो काले ना अपने इंडिया में ही कोरोना पॉजिटिव केसेस देखा तो 15,823 पॉजिटिव केसेस अपडेट इचा अना दिसे 26 मन क्या ये कोरोना ती मरगेच करवात कल प्रमा मा इलेक्शन्स करके ताणना ही थी ये मा इलेक्शन में मात्र प्रकाश राज तो ये अना मंच विष्णु ये दोई हुबेते अध्यक्ष पदवी सारूपणी न प्रकाश राज हारगो अना मंच विष्णु जो को विन्ने गो तो अब प्रकाश राजर पैनल हेट 11 मन क्या कहीं विन हुए थे अजी उधर हाथे हेट जो ये 11 मन क्या जो हम विन हुए तो वी पण ना असल हमारा अध्यक्ष बराबर छेनी करके तड़ना ये 11 मन क्या भी राजीनामा करना के अब उधर पोस्टन भर्ती करच का कायं का जो ना मालम छेनी ये साथ साथ रिसेंटली कालपर में एक मन क्या कतकन को तो केरला में हुई जो इधे संगठना तो ये केरला में मात्र वो टांडना सांप ऊपर फेंकता ना सांप कटाना मारना को ये पर पुलिस वाले से विचारणा की दे तो ना जीवित कारागार दी वना जीवित कारागार शिक्षा जिंदगी भर वो कहीं से जेले में रेणु जेलेर कुछ खाणू कन के तन्ना ऑलरेडी कोर्ट पे डिक्लेअर करना की अनवसरंगा खाली पिली टांडीन कसीन मारोई कति को भंसी विडाकू ले देव तो भी कति को भंसी पण ना आज इधानो मारना को कस ये जीवित कारागार शिक्षा तो घालेच निजामाबाद में आर्यनगर करके तानी एक बैंक कॉलोनी ये बैंक कॉलोनी में जो ATM वो पूरा ये ताड़ काय करके तो वो कॉलोनी में जो ना एक घरे तालाम तोड़ तानी ना चोरी की दो तो ये चोरी की दो जो मन क्या ना पुलिस वाले पकड़े देने से पकड़े तानी ना और कन छ जो 5 लाख रुपया आज कति कति को चोरी कर मेरे जो ये वो से पिसा से और कन थी ले दे के बाद खाली पीली चोरी करता ना खाई सही ये तो ATM फोड़े रहो वो तो ATM फोड़े रहो न तो घरे में दसरा सीजन से घरे में घर बार से तालांग हाल देता ना उधर मलकन डगा जा बोटी खाया सारू अना ये बोटी खाया लगा घर में से जो ना से ले लेंडा जा रहे इसके बाद तो इधे ऐसे चोरी कर रहे जे सारू तम जरा दसरा का केवड़ी जाओ नहीं भी जरा आचो ताला मार दें जाओ नहीं तो भगले वाले घरे वाले को खेन को कह देता ना पुलिस वाला भी कह रहे थे हमारे पर हमने भी कह दो जरा हमने कह देने को तो हम भी वो दिन रोडे फिर मारो करा जा चोरी वोरी कहीं से चोरी करे वाला ये वो से नहीं आओ जो जरा काय को उधर ई करायचं कारण की ताण वय बी केरेचं तो इधे हनुचा ये दसरा मूवमेंट में चोरी इधे हनु सालतीच हुजूराबाद बद्वेल ये इलेक्शन से सब तो ये इलेक्शन में मात्र नॉमिनेशन घाल देने से तो ये नॉमिनेशन घाल देने मन के में मात्र अब गुण बिन वचन काय नको मालम छेनी पण ना 100% TRS विनवच करके ताणना केरेचं तो ये TRS से कु विनवच करके तो अब ये पिसा खड़े मीटरेज कच इटेला राजेंद्र काय केरोच कन तो निरुद्योग भृती दुको 3,016 रुपया कहीं पच ये पड़मेले जो कौन छुचार इधर हनुज भरेच युवता पण ना इधर अबेताणी ना दिनों कोनी तो अबेताणी ना अभी केसीआर गवर्नमेंट रिसेंटली अब आता कतो सेकंड टाइम अजी विन हेताणी ना अतरा वरस दाड़ होगो मीना नुंदे ना खाली 3,016 अतरा पकड़े करन को तो भी आज 50-60 हजार 70-80 हजार भी उदन हे जाच पच पिसा दिनों कोनी अबे लगा करके तन्ना केरोच पण काय कर्या मीना ना 3-3 हजार करन को तो भी आज एक 2-3 वर्ष दाड़े TRS गवर्नमेंट अब 2 वर्ष है कि कंप्लीट तो अब अबे जान अतरा पिसा है ते करन के तान केरेच तो वोटेन एक वोटेन 50-50 हजार रुपया कहीं दा करन केरेच
अब ये युवता 50-60 हजार रुपया घाललेले त्यांना नाही तर 70-80 हजार रुपया लेले त्यांना वोटे घालाच कन के रेच टीआरएस पण ना भोळो बरस मजा टीआरएस 100% आयन कन के त्यांना इटेला राजेंद्र के रोच तो पिसाद तो लेले ताणना तमा केन वोटे घाले सको हनु घालो कन के ताणना इदे हनु प्रचार करोच योगी एगड़ी देखो तो हरीश राव जोगण्णा इटेला राजेंद्रन भाणरोज मुणांगेती हमार कन रेताणना हमार टीआरएस केसीआर कन रेताणना येना जिदा हनु ई किदो नु किदो ना किदो कन के ताण खाली पले इदनु पार्टी वाले कायच एके ने किदे हनु भाणलच तो ये हुजूराबाद इलेक्शन ईयर में मात्रम कल नामिनेशन घालदने जर पच होटल ले जो कोण मन क्या थोड़से मन क्या येते तो होटल ले जो कोण मन क्या रिटर्न अब विथड्रा कर लेते जो कोण थोड़से मन क्या जाता पर 30 मन क्या कहीं वोटिन हुबे रेच तो ये 30 मन क्या माई पुणे विनवच को देखते रहनो बदवेल करन के आंध्र में यति भी इलेक्शन से सा तो ये इलेक्शन ईयर में मात्रम विथड्रा कर ले ना 15 मन क्या कहीं होता रा पोटी कर रेच करवा एवढी 30 मोडी 15 करवा तो ये 30 आणि 15 कन तो एक पर एक पोटी कोणी जेर कोणी बदवेलेर में हुजूराबाद में पण ना अब कोण विनवच को देखते रहनो इकड़ी अब हुजूराबाद में मात्र 100% इटेला काय करो हमारा जुनो अब अमित शाह भी प्रचार आवाळो छकचा वो प्रचार आता बहिरंग सभा काय घालच अब दसरा होगो करन तो नेक्स्ट अब प्रचार शुरुआत है जाचा अब सवार 15 तारीख से अब दसरा भी बरोबर कर लेनी अब दसरा सीजन पर काय करस कन तो यदि हमार पार्टी तम वोट घालो करन के तन्ना एक बकरा देना तम दावत कर लो करन के तन्ना अभी दसरा सीजन पर अब सवार कतरा पिसा वेटस को कतरा मन क्या दसरा कर लो को मालम छे नहीं के ड्राइविंग करे टाइम पर तम जरा जागृता करो केवड़ी जाओ तो दसरा तो सकन के तन्ना जरा हेलमेट घाले जाओ कार्य पर भी जरा सेफ ड्राइविंग करो बिल्ट घाले तन्ना पुलिस वाला अनवसर थमार ताने तमें पर फाइन घाल दिए बाइके पर जर्नी करे जना दी इतनी ज़्यादा नहीं जानो पर 3 मन क्या 4 5 भी जा रहे थे तो इधनो जाओ जना खाली पीली पुलिस कैमरा में अपना हाथा के कर तो अपन पुलिस वाला पकड़ो करना कहीं छे नहीं सीसी कैमरा हमको पुलिस वाला देख लीजिए तो खाली पीली अपने ना फाइन घाल दे तो काले जो ना रूल्स ब्रेक करता ना 5 मन क्या भंडी पर जा रहे कुंडकुंडा हेलमेट चाहिए कहीं चाहिए तो ना टोटल कतरा करेंगे तो एक हेलमेट छे नहीं करेंगे तन्ना अजी काय करेंगे तो ट्रिपल राइडिंग करेंगे तन्ना अजी ड्राइविंग ये उसे करेंगे तन खाली पीली होंगे ना 6 करेंगे तो भी 2-3 हजार रुपया होंगे ना फाइन घाल दे रहे सरो तम जरा देख लो तो इधनो दसरा सीजन पर कहीं की करेंगे तो कल ना आर्मोर में एक एक्सीडेंट है स्पॉट डेड है मन क्या ऐसा करेंगे तो अब जा रही आंग आ रही बस आ रही देख लीजिए को कोनी को बस वाला जो बाइक वाला ठोकना को अब कहीं नान की बाइक करेंगे तो नान की गाड़ी बस करेंगे तो मोटी केरी तपुर होतो भी बस वाला मिस्टेक रच मोटी व्हीकल्स लारी रेद कुंसी भी रेद तो इधर पर्सन मात्र स्पॉट पर मरगो और नाम तक बोमना जलंधर कच 52 वर्षरो मन क्या कच इधी इकत करेंगे तो क्रिकेट तिरुमला गार्डनेर एदुरुंगा उता इधर हनो एक्सीडेंट हेगीज के रात यूपी में कच ललितपुर येत जो एक दारुणम काय करेंगे तो मिशन 8 मन क्या जो भड़ताड़ना 17 वर्ष एक कुंडी पर अत्याचार की तो अत्याचार की जेन मात्र यार बाप भी सकच अजी कुंकुम को सकच उधर ये काय करेंगे तो अजी समाजवाद पार्टी कच बहुजन समाज पार्टी कच ये वो से पार्टी वाला भड़ताड़ना है ना खराब की देखच तो देखो अब यार मैं कतरा सही को कतरा जानन को अब थोड़े से मन क्या कहीं से पार्टी वाले भी बदनाम करके तड़ना हन भी कर्रेज की बात कहीं करे तो भी पर ज्यादा ये यार साथ साथ कल पर मैं मर गए जो जवान ये जवान मर गए करके तड़ना उधर कन जाता नहीं मर गए जर और कहीं लाश रच लाश कहीं करके तो ये बाड़ा ले जाच बाड़ा ये अंत्यक्रियल करे ना जो कन्ना यार माई पंजाबेरो सीएम और माई पालगोन तानी ना तरह और डेड बॉडी भी पालन को कर बात तो सीएम चरणजीत सिंह नवीन अब बस यो तो मुंबई में ड्रग्स के सिर में हता को तो शाहरुख खान बेटा तो ये आर्यन खान का तो ये आर्यन खान जो ना जी जेलर में घाल मिले बेल मल रही कौन थी खाली पीली इधे अनु ड्रग्स के सिर में अब नॉर्मल मन क्या करेंगे तो को ये है जाते पण ना अब मोटा मन क्या है करोड़ों रुपया घालच हनु करके तानी कैसे ना जी आंगज ले जाच अतरी की दे तो भी अतरी ज़्यादा है जाओ कतरा का तो स्टार हीरो मोटो हीरो बॉलीवुड हीरो कर एक नाटे जोक शाहरुख खान बेटा ना फराना जी जेलर में घाल देने इसके बाद आर्धन रोड कच ये तो एक जेल कच ये जेलर में घाल देने अब जेलर कूड़ खाणू पड़च थोड़से मैंने क्या कहीं कर एम्बुलेंस में इमर्जेंसी करके तड़ना
एम्बुलेंस माई कायचं कोई पुलिस वाला कोई थमाड़े नहीं काय ना आचो रोड देना मतलब कायचं ओपन रोड स्पीड डबेटले जाओ रांग रूट एन डबेटले जाओ तो कोई काय करे नहीं तो ये एम्बुलेंस माई काय करे तो थोड़े से मन किया तो ना ये काय कच दारू बाटले बीर बाटले ये वो से घालते सराफरा कर रहे कुई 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 करती की कर तो उन कोई थमाड़े नहीं हनुकन के दंडना एम्बुलेंस माईचा इधे असो कामा कर रहे धंधो कर रहे तो ना पुलिस वाले थमाड़तानी ना अब काय करायचं और माई छजगुन्ना 5 लाखेर मंदू कच तो ये मंदू स्वाधीन कर लेने ना वो तो छजको ये शॉपेर काय वाइन शॉपेर ओनर केरवाद जयराम रेड्डी कच एन भी अरेस्ट करना कच अजी काय करन तो कर्नाटक वाले अजी 4 मन क्या नहीं दहनु अरेस्ट करना कच खाली पिली दहनु हतागे माजी प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह तो ये रा जान आजो छे कच काय तावार कच लेतना हॉस्पिटल में ढाल देने अब आंध्रा में मात्र अजी कोरोना केसेस थोड़े से बढ़ती जारी करके तड़ना अजी रात वाला नाइट कर्फ्यू घाल देने नाइट रात 12 बजे थी 5 बजे लगा नाइट कर्फ्यू कच फिर वाया नात्र हो कर तो 250 मन क्या कच 250 मन क्या थी ज़्यादा कोई आया करेंगे तो पुलिस वाला कहीं गड़बड़ करना कच जरा देख लो अब आरटीसी एमडी जो कोण सज्जनार तो ये सज्जनार आया जना जरा आरटीसी डिपार्टमेंट जरा आंग ले जाए प्रयत्न करो बस स्टैंड में एमआरपी रेट खाया रही वो से टाइम पास चीजें रचा अब चीजें थी छजे रेटे थी ज़्यादा वेते कर वेचे करें तो तीव्र एक्शन लो करें करो रा देख लो ये साथ वजह कहीं से करें तो हरियाणा में कहीं करें तो खाली लूडो गेम में थी कुपचार में परिचय में काय नको एक भड़गे अब लव कर लेदने मैरेज भी कर लेदने गच जगनमोहन रेड्डी जो कोण कालपुरम दुर्गा मातार दर्शनम भी कर लेदनोच तिरुमला तिरुपति देवस्थान में दर्शनम भी कर लेदनोच वही भी अब दसरा शुभाकांक्षलु कोच के बाद जगनमोहन रेड्डी तो देखो मार भाई भैया ये आज न्यूज़ है अक्टोबर 15 तारीख मात्रम IPL फाइनल तो ये फाइनल ईयर में मात्रम CSK KKR अब दो माहिती कोण विन होच है काय नको मालूम छे नहीं तो ये आज न्यूज़ दाड़ी मार न्यूज़ देख रहे हो सपोर्ट करे सर हर एक मन के धन्यवाद कहते हो मत मार जादव सीनू नायक जय शिवालाल।